स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी में। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कुछ तरीके जिससे आप अपने नन्हे बच्चे को सर्दी जुकाम व खांसी से बचा सकते हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम में एक माँ को ही सबसे ज्यादा परेशानी होती है जब उनका बच्चा, नन्हा सा बच्चा सर्दी की चपेट में आ जाता है। तो फ्रेंड्स, हमारी इस वीडियो में हम छोटे बच्चों को सर्दी से बचाने के उपाय आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हेल्थ टिप्स की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बूढ़ों की तरह सर्दी का असर छोटे बच्चों पर सबसे अधिक होता है। बच्चे के 1 वर्ष के होने तक उसका खास ख्याल रखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि इनको बहुत जल्द सर्दी से जुकाम, खांसी और निमोनिया जैसी परेशानी हो जाती है, जिससे बच्चे को सांस लेने में, दूध पीने में दिक्कत होती है। तो फ्रेंड्स, चलिए जान लेते हैं परेशानियों से निपटने के कुछ उपाय। सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूँगी कि आप अपने शिशु को हवा और ठंडे पानी से बचाएं। अगर ठंड लग गई है तो इस नुस्खे को अपनाएं। आप थोड़ी सी अजवाइन और लहसुन की कुछ कलियां छीलकर तवे पे गर्म करके एक पोटली में बांधकर शिशु के सिराने रख दें, इससे फायदा होगा। ध्यान रहे बच्चा इसे मुंह में ना डालें। अब एक बर्तन में थोड़ा सरसों का तेल लेकर उसमें कटे हुए लहसुन और अजवाइन डालकर इन्हें पकाएं। ठंडा हो जाने पर इसे बच्चे के सर, सीने, हाथ और पैर पर मसाज करें। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं। इसके अलावा आप उबले देसी अंडे की जल्दी को 1 चम्मच में लेकर उसमें अपना दूध मिलाकर बच्चे को दें, उससे जल्दी राहत मिलेगी। अगर आप अंडे का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो इसके बदले आप एक बादाम को चबाकर अपने दूध में मिलाकर दे सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि आप अपने शिशु को कम से कम 6 महीने तक अपना दूध ही पिलाएं। इससे उसमें बीमारियों से लड़ने की शक्ति पैदा होगी। अपने बच्चे को सर्दी लग जाने पर उसके सिर के नीचे ऊंची चीज जैसे तकिया रखकर सुलाएं। ऐसा करने से उसे सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी। तो मेरी सहेलियों, इन तरीकों को अपनाकर आप अपने नन्हे मुन्ने प्यारे से बच्चे को सुरक्षित रखें। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई क्वारी या डाउट है तो आप हमसे कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। टेक केयर एंड बाय बाय।